हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो गाइस हम चलेगा पाऊंगा रिएक्शन लेने के लिए। आराम से चलना पड़ेगा, एकदम से बच्चे निकल जाते हैं यहाँ से। ओहो भाई, कैसे रहे तेरा? कहाँ बड़े वही देखो यार, बकचोदी करने के लिए बकचोदी करने के लिए वापस हो जाते हैं रास्ते में। आराम से चलना पड़ेगा यार। तो गाइस थोड़े दिन के बाद हमारा गोप्रो भी आने वाला है, उसकी टेस्टिंग भी बताएंगे हम आपको। वो भाई पहले देर से लग रहा है। वाइब्रेशन का उसने यार वाइब्रेशन कर रही है बाइक। हाँ हाँ बता, अंदर जाओ। वो साउंड कर रही है ना, साउंड कर रही है। इसके पहले भी आ रही थी ना आवाज इसके, और फिर आ रही है हैंड भी आगे से आ रही है। और सी पकड़ना। और सी रही कर दो है। हाँ जी।